हमने कहवा कप के अंदर डाल दिया है। हमने शहद जो डाला है अब हमने डाला है। हमने पकते कहवे में शहद नहीं डालना, उसका असर ख़त्म हो जाता है। आप सुबह नाश्ते से कुछ देर पहले इसको पिए और रात को जब सोने लगे 1 कप तब पिए। इंशाल्लाह देखना ये टोटका इतना फ़ायदेमंद है कि आप ये देखिए हमारा अभी वो पक्का नहीं है। देखिए 3 से 4 मिनट हो गए। अब मज़ीद हम इसे पकाएंगे थोड़ा, ताकि अच्छी तरह ये पक जाए, इसका असर निकल जाए। ये देखिए हमारा कहवा तैयार है। हम इसे डिश आउट करते हैं। हमने कहवा कप के अंदर डाल दिया है। हमने शहद जो डाला है अब हमने डाला है। हमने पकते कहवे में शहद नहीं डालना, उसका असर ख़त्म हो जाता है। आप सुबह नाश्ते से कुछ देर पहले इसको पिए और रात को जब सोने लगे 1 कप तब पिए। इंशाल्लाह देखना ये टोटका इतना फ़ायदेमंद है कि आपकी रेशा, खांसी और बलगम जो है जमी हुई वो सारी ख़त्म होती है। ये मेरा आजमूदा टोटका है, आप इसे ज़रूर आजमाएं। अब हम इसमें शहद डालते हैं। मैंने शहद इसमें थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि बच्चे जायके से कहते हैं नहीं पीना, इस तरह वो बच्चे ज़रा शौक़ से पियेंगे। हम आप अपने बच्चों को देते हैं, आप इस टोटके को ज़रूर आजमाएं। हम आपको एक और टोटका भी बताएंगे इंशाल्लाह, वो आप बना के भी रख सकते हैं, वो भी बहुत फ़ायदेमंद है इंशाल्लाह। वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। आप हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली नई रेसिपी आपको मिल सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।